बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना तेबे आहुरी थराइब जार बड़ दिन आहुरी बढ़ जार थर पूरा ओडिशा सेपटे डराऊँच पश्चिमा झड़ जाड़ भितर झड़ तेबे राज्य को पुणी हो पारे पश्चिमा झड़ सेपटे लघुचाप पानी पारे बात्या बढ़ुछि भय तेबे डिसेम्बर शेष सुधा पुणी एक बात्या नहीं संभावना जानिबा डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज आसंता काली ठार राज्य में शीत आहरी बढ़ राज्यर उत्तर पश्चिम दिगरू ठंडा पवन बहिब यह प्रभाव थरिब पूरा ओडिशा एभली आकलन करछंती पाणीपाग विशेषज्ञ सेपटे राज्य को बढ़ाऊँच पश्चिमा झड़ राज्य में पश्चिमा झड़ जहाँकि वेस्टर्न डिस्टर्बांस रही जहाँकि एवं पुणी बहे बढ़ुचे पश्चिमा झड़ थी राज्य को पूर्व दिगरू पवन आसुची यह प्रभाव में शीत अपेक्षाकृत कम रही किंतु आसंता काली ठार पुणी शीत बढ़ एवं उत्तर पश्चिम दिगरू आसुवा ठंडा पवन जो राज्य हाड़भंगा शीत जो अनुभूत हो पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन करपटे आसंता 27 तारिख जाए अभ्यंतर ओडिशा और दक्षिण ओडिशार विक्षिप्त स्थान में घन कुहुड़ी देखादे पारे पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिছে आज कोरापुट में 6 डिग्री नवरंगपुर और फुलबाणी 8 डिग्री रायगड़ा भवानीपटना और बलांगीर में 10 डिग्री केन्दुझर सोनपुर राउरकेला और सुंदरगढ़ में रातिर तापमात्रा 11 डिग्री रहीपे 28 तारिख जाए उपकूल ओडिशार किछि स्थान को छाड़ी राज्यर बाकी स्थान में रातिर तापमात्रा 10 डिग्री तले रही पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिছে तेबे गतकाली कोरापुट में रातिर तापमात्रा सबुठार कम जहाँकि 6.3 डिग्री रही सिमिलीगुड़ा में 6.7 दारिंगबाड़ी में 7 फुलबाणी 8.5 बौद्धे 9.5 और अनुगुल में 9.6 डिग्री रही कोरापुट में पारद स्वाभाविक ठारू 6.4 डिग्री कम रेकर्ड होता झारसुगुड़ा और भुवनेश्वर में स्वाभाविक ठारू 2.7 डिग्री कम रही गत 3 दिन में राजधानी में पारद 3.2 डिग्री कमी तेबे गतकाली राति एठारे पारद 11.9 डिग्री रही जहाँकि पूर्व दिन तुलन में सका राउरकेला फुलबाणी सोनपुर और झारसुगुड़ा में घन कुहुड़ी जो दृश्यमान दूरता 50 मीटर कम रही चांदबाली भवानीपटना और कोरापुट में दृश्यमान दूरता 200 मीटर तल को खसी जाता आउपटे बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप सृष्टि हो पाए प्रभाव में पुणी हो पाए वर्षा बर्तमान एमती किसी खबर पाणीपाग विभाग तरफ सूचना मिलूचे आसूची पश्चिमा झड़ तेबे गत किछि दिन विरति पर पुणी एक लघुचाप उत्तर ओडिशा और संलग्नवर्ती उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और गांगेय पश्चिमबंग उपर एक लघुचाप सक्रिय रही जहाँकि आसंता 26 कि 27 तारिख बेलू यह शक्तिशाली हो पारे सेपटे केन्द्रीय म्यांमार और संलग्न पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर उपर एक घूर्णिबलय सक्रिय रही यार प्रभाव आसंता काली उत्तर और संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि हो पारे यह पश्चिम दिगरे गति कर आसंता 27 कि 28 तारिख बेलू उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्रप्रदेश उपकूल में अवपातर रूप नहीं पारे पुणी बंगोपसागर भयंकर बात्या 28 तारिख में करें लैंडफॉल आईएमडी देला सतर्क सूचना तेज सूचना अनुଯାयी बंगोपसागर होगा जाऊँगी एक बात्या यार फल 28 तारिख में स्थल भाग हो कि माड़ यह नहीं छानिया उपकूल लोके आसंता 28 तारिख में उपकूल छुईवा नहीं पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान पर बर्तमान छानिया हेले लोके मात्र से खाली जे छानिया हेले ता नुहे बरम ताहा केबे माड़ हो एवं केउठी माड़ हो ताहाकु नहीं बढ़ुची चर्चा तेबे जदि बात्या सृष्टि हुए तेबे यह वर्षर शेष बात्या बोली कहुजिबो।